10 अमेजिंग फैक्ट अबाउट एरोप्लेन। फैक्ट नंबर 1, हर दिन लगभग 2 लाख विमान पूरी दुनिया में उड़ान भरते हैं। फैक्ट नंबर 2, पूरी दुनिया में केवल 5% ही जनसंख्या हवाई जहाज में बैठी है। फैक्ट नंबर 3, हवाई जहाज को उड़ाने वाले कैप्टन और फर्स्ट ऑफिसर एक ही तरह का खाना नहीं खाते। ऐसा इसलिए अगर एक बीमार हो जाए तो दूसरा विमान संभाल सके। फैक्ट नंबर 4, एरोप्लेन में जो इमरजेंसी के दौरान आपको ऑक्सीजन मास्क दिया जाता है उसके सहारे आप सिर्फ 15 मिनट तक ही जिंदा रह सकते हैं। फैक्ट नंबर 5, हवाई जहाज का खाना बहुत से लोगों को पसंद नहीं आता क्योंकि ऊंचाई पर जाने के बाद हमारी जीभ का स्वाद बदल जाता है और हवाई जहाज में मिलने वाले खाने में नमक ज्यादा मिलाया जाता है। फैक्ट नंबर 6, हवाई जहाज के शौचालय के दरवाजे बाहर से भी खोले जा सकते हैं, चाहे अपने अंदर से ही बंद कर रखे हों ताकि आपातकाल स्थिति में आपको जल्दी से बाहर निकाला जा सके। फैक्ट नंबर 7, आज तक की 80% हवाई जहाज दुर्घटना 3 मिनट के अंदर या लैंडिंग के समय आखिरी 8 मिनट के अंदर हुई है। फैक्ट नंबर 8, दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी हवाई जहाज दुर्घटना साल 1977 में टेक ऑफ करते हुए हुई थी, जिस समय लगभग 500 लोगों की जान चली गई थी। फैक्ट नंबर 9, हवाई जहाज में एक ब्लैक बॉक्स नामक सीक्रेट उपकरण होता है। इसका काम जहाज के दुर्घटना के बारे में जानकारी देना होता है। फैक्ट नंबर 10, दोस्तों दुर्घटना के समय विमान के पीछे बैठे हिस्से के व्यक्तियों की जान का खतरा 50% तक कम हो जाता है। ऐसी ही और अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें और वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में जरूर